7 डेज के बाद ही बेबी ठीक होता है। और अगर फिर भी आपका बेबी ठीक नहीं हो रहा है तो नेबुलाइजेशन आप बेबी को दे सकते हैं, और ये डॉक्टर के रिकमेंड पे ही दिया जाता है। तो आप जाइए डॉक्टर के पास और डॉक्टर को बताइए कि इसे हमें नेबुलाइजेशन देना है, तो डॉक्टर उसे नेबुलाइज करेंगे। और नेबुलाइजेशन से बेबी बहुत फास्टली रिकवर होता है। अगर आपके बेबी में बहुत ज़्यादा कफ जम गया है, रात को सोते समय उसके अंदर से बहुत खर की आवाज़ आती है उसके चेस्ट से, या डे टाइम में भी वो खांसता है, बहुत खर की आवाज़ आती है, बहुत उसका कफ जम गया है, तो आप बेबी को नेबुलाइजेशन दे सकते हैं, लेकिन डॉक्टर की रिकमेंड पे। तो नेबुलाइजेशन फास्टली काम करता है और फास्टली आपका बेबी ठीक हो जाता है। तुरंत ही कफ पूरा मेल्ट हो जाता है और